लड़का आज बहन का बना खाना खाकर क्लास में आ गया। अरे भाई क्या हुआ तुझे? वो रात मैंने सिस्टर का तला हुआ खाना खा लिया। ये सुन दोस्त के होश उड़ जाते। भाई वो मास्टर जी आ गए। लड़के ने जैसे ही मुंडी ऊपर उठाकर मास्टर की तरफ देखा, उसे एक मास्टर की जगह 5 मास्टर नजर आते हैं। ये इतने सारे टीचर क्लास में क्या करने आए हैं? सब ध्यान से सुनो। ये बार बार अपना बाप बदलकर छुट्टी की एप्लीकेशन कौन देता है? ये मुंह को बनाए क्या बैठा है? तुझे ही बोल रहा हूँ। कितने बाप है तेरे? अभी तो 5 बजे हैं। उसकी ये अजीब हरकत देख मास्टर का दिमाग खराब हो जाता है। मास्टर ने गुस्से में उसे अपने पास बुलाया। लड़का तुरंत सीट से उठा और मास्टर के पास आ गया। कहाँ हो मास्टर जी? तेरे पीछे। काम तमाम करके मास्टर जी अपने हाथों को देखने लगे। तुम्हारे खिलाफ रिपोर्ट आई है, तुम बच्चों को बहुत परेशान कर रहे हो। ऐसी बात नहीं है सर। इतने में लड़का भी नीचे से हवा की तरह निकलता है। कुछ देर बाद उसका आत्मा भी फाइट मोड में नीचे से उठता है।